सका सकाल मुंबईकर्स, कैसे हैं आप लोग? इंशाल्लाह अच्छे ही होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। जायका मुंबईकर्स में आपका स्वागत है। और आज आपके लिए मैं एक रेसिपी लाई हूँ शामी कबाब, जिसके इंग्रेडिएंट मेरे सामने हैं। 150 ग्राम हमने कीमा ले लिया है। आप मशीन का भी ले सकते हो, हाथ का भी ले सकते हो, और मोटा कीमा भी हो सकता है, बारीक भी हो सकता है। और इसमें मटन वाले ने थोड़ी सी हड्डी डाल दी है, लेकिन कबाब में तो हड्डी होनी नहीं चाहिए। तो कबाब में हड्डी नहीं होना एक कहावत भी है। तो इसको हम इसके साथ में बॉईल कर देंगे और इसका मटन जो है वो निकाल लेंगे और इसमें शामिल कर देंगे। 50 ग्राम तक हमारी ये दाल है, भीगी हुई है, जो हमने 3 से 4 घंटे भिगा दिए। नमक है, जायके के हिसाब से नमक है। 8-10 कली लहसुन है, लहसुन की कलियां हैं। फ्राई करने के लिए 25 ग्राम या 2 टेबल स्पून ऑयल है। अदरक की इस तरह से हमने जूलियन काट लिए बारीक, ताकि कीमे में अच्छी तरह से गल जाए और पीसने में कोई तकलीफ नहीं हो। एक हरी मिर्ची काट ली है। ऑनियन हमने चॉप कर लिया है, एक छोटा सा मीडियम। साबुत धनिया हमने आधा टेबल स्पून ले लिया है। और कोतमीर और पुदीना ये दोनों हमने साथ में ही काट के रख लिया है। 3 साबुत छोटी छोटी लाल मिर्चें ले ली है। गरम मसाला पाव टेबल स्पून ले लिया है। आधा टेबल स्पून लाल मिर्च ले लिए। धनिया पाउडर 1 टेबल स्पून ले लिया है। और तली हुई प्याज थोड़ी सी ले ली है। जीरा पाउडर ले लिया है। 1 कप पानी ले लिया है कीमे को और दाल को गलाने के लिए। इनको कुकर 1 ले लेना है। कुकर में हम इस कीमे को शामिल कर देंगे। ये दाल जो हमने ली है 50 ग्राम, वो भी शामिल कर देंगे। ये थोड़ी सी ज्यादा हो गई थी तो हम बचा लेंगे। अदरक शामिल कर देना है इसमें। लहसुन शामिल कर देना है। नमक शामिल कर देना है। ये जायके के मुताबिक होगा नमक आपका। साबुत धनिया है वो शामिल कर देना है। लाल मिर्च साबुत है वो शामिल कर देना है। लाल मिर्च पाउडर है वो शामिल कर देना है। गरम मसाला शामिल कर देना है। आप साबुत गरम मसाला भी डाल सकते हो अगर आपके पास में नहीं है पिसा हुआ। पिसा हुआ धनिया शामिल कर देना है। जीरा पाउडर शामिल कर देना है इसमें। और ये 1 कप पानी शामिल कर देना है। इस पे हम 4 सीटी लगाएंगे। एक सीटी जो होगी फास्ट में होगी और 3 स्लो में होगी। और हमको इसमें इतना ही पानी शामिल करना है, चाहे आप पतीले में चढ़ाओ चाहे आप कुकर में चढ़ाओ। इतना पानी शामिल करना है जितना हम चावल के हिसाब से चढ़ाते हैं, जैसे चावल पक भी जाए और पानी भी खत्म हो जाए। ये कीमा हमारा गल चुका है और दाल देखिए इस तरह से गल चुकी है ये तो। और इसमें पानी बिल्कुल नहीं है। अगर 1 आध चम्मच आधा चम्मच पानी हो इसमें तो चल जाएगा। और अगर गोश्त और दाल गली नहीं है तो थोड़ा सा पानी डाल के और गला सकते हो आप। अब इसको हम मिक्सी में डाल के पीस लेंगे। और जो ये आपको हड्डियां बताई थी, बोन बताई थी, उसका गोश्त हमने अलग कर लिया है और हड्डियों को बाहर कर दिया है, हड्डियों को वेस्ट कर दिया है। अभी ये नहीं चाहिए हमें। इसको ठंडा करके हम मिक्सी में पीस लेंगे। कीमा, शामी कबाब का कीमा और दाल पीस चुका है। ये इस तरह से होना चाहिए। पूरी तरह से ठंडा करके पीस ले इसको और इस तरह से होना चाहिए। अब इसमें हम इसी टाइम पे ये हरी मिर्च जो है वो शामिल कर देंगे। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो इसको पीस के डाल दीजिए। पुदीना और हरा धनिया शामिल कर देंगे। भुनी हुई प्याज शामिल कर देंगे।
और थोड़ी सी कच्ची प्याज भी शामिल कर देंगे हम इसमें। इसको हाथ से हम इस तरह से मिला लेंगे। अच्छी तरह से मिलाने के बाद में इसकी टिक्की बना लेंगे, जैसे हमने कच्चे गोश्त के कबाब की टिक्की बनाई थी। बिल्कुल हमारी तरह से बनाएं, जायका मुंबईकर की तरह से बनाएं आप। और बनाकर आप हमें कमेंट कीजिए आपको ये रेसिपी अच्छी लगी या इसमें कुछ कमी खामी है। लाइक डिसलाइक दोनों ही कीजिए, आपके कमेंट की हमें बहुत ज़रूरत है। शामी कबाब का ये मैरिनेशन जो है और जो मिक्सिंग हमने मसाला किया है ये अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब इसकी हम पानी लगाकर, थोड़ा हल्का पानी लगा के टिकिए बना लेंगे। इस तरह से हमको टिकिए बनाना है गोल गोल। आप छोटी बनाएं, बड़ी बनाएं, ये आपकी मर्जी के ऊपर है। हमारी मम्मी के यहाँ तो एक कबाब इतना बड़ा होता था, लेकिन हम इस तरह से बनाते हैं। और बना के इसको हम इस तरह से रख देंगे। एक इसमें आपको टिप देना है हमको, ये कीमा जो हमने मटन शॉप से लाया है तो बिल्कुल रूखा था, यानी फैट इसमें नहीं था, हमने बोल कर लाए हैं। लेकिन अगर आपके पास में बाय चांस ऐसा कीमा आ जाए, मटन शॉप वाला बाय चांस ऐसे भूल से दे दे या किसी वजह से आपको थोड़ा सा चिकना डाल के दे दे, तो आप बिल्कुल घबराएं नहीं इसको बनाने के लिए। आप बना लें और एक अंडे को जर्दी के साथ में या बगैर जर्दी के साथ में आप एक प्याली में घोल लें। और घोलने के बाद में इस तरह से टिकिए बनाने के बाद में आप अंडे के घोल में इसको लपेट कर और फिर तल लें। तो आपको चिकना जो गोश्त आ गया है, कीमा जो आ गया है, तो उससे आपको कोई घबराने की जरूरत नहीं है। आपके कबाब जब भी नहीं फटेंगे। तो शामी कबाब तलने के लिए इसमें फ्राई पैन में ऑयल डाल रही हूँ मैं। ये ऑयल डाल दिया है मैंने फ्राई पैन में। जैसा कि मैंने आपसे कहा था, अगर आपका कीमा जो है वो फैटी है और चिकना है तो आपको अंडे में इस तरह से डिप करके और आपको डाल देना है। तो आपका कीमा जो है चिकना है तो उसका डर नहीं रहेगा फटने का आपको। तो इसलिए मैंने आपको एक ये बताने के लिए अंडे की एग्जांपल दिया है मैंने कि अंडे से भी आप इसको फ्राई कर सकते हैं। और वैसे मेरा कीमा जो है उसमें फैट नहीं है, तो इसलिए मैं इसको ऐसे ही तलने वाली हूँ। ये सिर्फ आपको बताने के लिए यूज किया है मैंने। अगर चिकना है कीमा तो आपको अंडे में डिप करके फिर आप कर सकते हो। स्लो फ्लेम पे हमने इसको 4 से 5 मिनट तल लिए हैं और अब हम इसको दूसरी साइड पलटने जा रहे हैं आराम से। बिल्कुल आराम से आपको करना है। और ये हमारा अंडे वाला है। ये जैसे लाल हो गए हैं वैसे ही लाल चाहिए हमको, और बहुत ही धीमी आंच में, बहुत स्लो आंच में हमको इसको फ्राई करना है। वैसे कच्चेपन का तो डर है नहीं बिल्कुल, क्योंकि हमारी दाल जो है वो भी पक गई है और मटन कीमा भी पका हुआ है। दूसरी तरफ से भी हम इसको पलट कर देखेंगे कि हुए हैं या नहीं लाल। ये लाल हो चुके हैं बिल्कुल। और इसको भी देखेंगे हम, ये भी हो चुके हैं हमारे। तो हम इसको अब प्लेटिंग के टाइम पे आपको मिलते हैं, प्लेटिंग करके बताते हैं। फ्रेंड्स, रेडी है हमारे शामी कबाब। और इसमें दोनों में डिफरेंस आप देख सकते होंगे। ये अलग जो मैंने रखा है वो अंडे में डिप किया हुआ है, वो अलग ही नजर आ रहा है, और जो अंडे में डिप नहीं किया है वो अलग नजर आ रहा है। तो दोस्तों, फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स, एंजॉय कीजिए मेरे शामी कबाब बनाए हुए। और आप भी इस रेसिपी को जरूर बनाएं, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए और अपने रिलेटिव्स को भी शेयर कीजिए। और ये शामी कबाब मैंने मेरी बेटी किट्टी के लिए बनाए हैं। उसका प्यार का नाम किट्टी है और उसका वैसे नाम है निशात। और दोस्तों, आप भी खुश रहिए और आपके अपनों को भी खुश रखिए। बाय बाय, थैंक यू।